Hello. Hello. Yeah, hello. Oh, sorry. Hi. Hi. I would like to ask you, who invented this concept of home science? Of PURIs and all, yeah, very interesting in the film. Yeah, I think the credit for that goes to the writers, you know, Balki, Jagan Shakti, a couple of other people. What a fantastic interpretation of the theory. Okay, you know, because we all do that in our, even, you know, when a rickshaw stops, because there's no diesel, you must have seen them tilt the rickshaw. Wo thoda aur chala lete hain, phir tilt karte hain. I told my uncle to stop the engine in between to save fuel and then start it again. Look at that, they do that with scooters and bikes also. Yeah. So exactly, I think they interpreted it so beautifully. I'll give you this, can I come? How sweet, okay. Of course. Are you okay? Should I come to you? Yeah, I'll come. No, I'll come to you, don't worry. This is the term for me, and may God bless you always and please give the gift. Thank you. Thank you. That's lovely. Thank you. Just before Ganesh Chaturthi, I get a little Ganpati. I love it. आपके left में अक्षय जी, आपके लेफ्ट में ऊपर अक्षय जी, सवाल आपसे है, उसके बाद वन बाय वन सभी से जानना चाहूँगा. अक्षय जी, सवाल ये है कि डे बाय डे हिंदुस्तान में जो है पॉपुलेशन की प्रॉब्लम बढ़ते जा रही है. सो अब लोग चांद पर जा रहे हैं और अब आप मंगल की तैयारी कर रहे हैं, तो आने वाले दिनों में हम क्या ऐसा माने कि आप अपनी फिल्मों की शूटिंग और छुट्टियाँ मनाने के लिए चांद और मंगल पर जाएंगे? उससे अच्छा कॉन्ट्रासेप्शन यूज कर ले. अक्षय जी जी, अभी तो मैं लंदन से छुट्टी से आया हूँ इधर. सर, आपने प्लॉट खरीद लिया मार्स के ऊपर, मुझे लग रहा है. हाँ, प्लॉट खरीद लिया आपने मार्स के ऊपर? नहीं, पहले वो चांद की बात कर रहे हैं, चांद से फिर मार्स पे. सरकार अभी तक इतना वो हुआ नहीं है. जैसे होगा, मुझे आई होप कि मेरे जिंदा होने पर और आपके जिंदा होने पर ये लोग इतना कर जाए, बट अगर होगा तो बहुत अच्छा होगा. चांद पे भी जाके छुट्टियाँ बितानी चाहिए, बीवी बच्चों को लेके बहुत अच्छा रहेगा. फिर मार्स पे भी जाएंगे, आहिस्ते आहिस्ते सूरज पे जाके जल जाएंगे हम. फिर आहिस्ते आहिस्ते जाएंगे, करेंगे, मेहनत करेंगे, मेहनत करेंगे सरकार, मेहनत करेंगे हम. विद्या जी, आपका क्या प्लानिंग? वही है, वही है, सबका वही है, सबका भैया यही प्लान है. ओके ओके, यही प्लान. ट्रस्ट मी. हेलो, लास्ट क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज, यू आर ब्रिंगिंग ऑप्शंस ऑन नेशनलिज्म व्हिच रियली मेक्स एवरीवन हैप्पी. You know, people become proud of it. But what about the real cause? You know, the people in and around the country, they are, you know, facing unemployment issues. People are, you know, around really great problems. Just do the film for a moment of time, they become happy. Don't you think there should be a film or, you know, a message coming from your film which would motivate the whole India? So this, these films also motivate the whole India only. That's what the whole idea is behind. Every person cannot be a scientist. Sorry? Every person cannot be a scientist. तो बेटे, एक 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 फिल्म के अंदर कितने प्रोफेशन दिखाऊं मैं? एक ही दिखा सकता हूं ना, कि क्या करूं? कि 20-25 दिखा दो, एक इंजीनियर भी है, एक अलग अलग उनकी कहानियां चल रही हैं. भी है, अलग अलग फिल्में होती है ना, आप समझदार हो, आप समझो. एक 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 फिल्म के अंदर कितने प्रोफेशन दिखाऊंगा बैठे? वो मत बनना, वो मत करना आप. अच्छा, ठीक है. Sir, since we're talking, I'm enjoying it. You guys are enjoying. You guys are enjoying. Yeah, enjoy. We're talking about bringing change. Arun, one second. Talking about bringing change and doing something, we see every time there's a tragedy, you come forward and you do something for the people. Like yesterday, you donated 1 crore towards the Assam Relief Fund, and then for 1 crore for the animals of Kaziranga Park. In the time when people don't care about human life, or caring about human and animals, do you want to say something about it? क्योंकि जनाब, ma'am, sorry, ma'am, मेरे पास बहुत पैसे हैं. तो and I'll tell you something. मैंने परसों तरसों की बात कर, मैंने एक फ़ोटो देखी थी, मैंने एक तस्वीर देखी थी जिसके अंदर एक औरत अपने बच्चे को लेके पानी के थ्रू से निकल रही थी.
एंड एक्चुअली आई कंसिडर दैट हम लोग बहुत लकी हैं जो हमारे साथ ऐसा नहीं हो रहा है. व्हेन आई सॉ दैट फोटोग्राफ आई थॉट ये मेरे साथ भी हो सकता है, मेरी बीवी और मेरी बेटी के साथ भी हो सकता है. जैसे वो फोटोग्राफ में था कि कैसे वो पानी के अंदर, इतना पानी था और बच्चे को यहाँ तक लेके जा रही थी, आसाम फ्लड का ही था. एंड आई वुड जस्ट से कि मुझे सिर्फ रिएक्ट नहीं करना है और सो सैड ऑन ट्विटर में नहीं डालना है. मैं आप सबसे दरख्वास्त करूँगा ये मत डालो, कुछ करो. चाहे वो एक चवन्नी क्यों ना हो या 25 लाख क्यों ना हो या 25 करोड़ क्यों ना हो, जितना आप दे सको. गेट अप, स्टॉप ट्वीटिंग अबाउट इट एंड सेइंग इट इज वेरी सैड, इट इज सो, गॉड ब्लेस एवरीथिंग, आई होप एवरीथिंग वाज ओके. डोंट डू दैट, रिएक्ट टू इट, जस्ट डू समथिंग अबाउट इट. अक्षय भाई, ऑन योर लेफ्ट अक्षय भाई थे, यहाँ. सो मेरा सवाल आपसे और बाकी पूरी कास्ट से है कि इस फिल्म में डायलॉग है कि साइंटिस्ट वही है जो एक्सपेरिमेंट करता है, बिना एक्सपेरिमेंट के हम साइंटिस्ट नहीं बन सकते, बट ये कहीं ना कहीं आप सब पे भी लागू होते हैं बिकॉज एज एन एक्टर आपकी जो चॉइसेस रही हैं फिल्मों की अलग रही है हमेशा, नॉट पर्टिकुलर टू वन जॉनर. सो हाउ मच यू बिलीव इन दैट कि एक्टर्स को भी एक्सपेरिमेंट की बहुत जरूरत है. नहीं, सबको जरूरत है, आपको भी जरूरत है. आपका प्रश्न भी जैसे अलग है, इट्स एन एक्सपेरिमेंट, नया प्रश्न है. तो सबको जरूरत होती है एक्सपेरिमेंट की. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. एक्सपेरिमेंट डजंट मीन कि साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट ही is anything. It's about in journalism also, being an actor also, being a director also. So everything. Even aaj mere jo baal kaatta hai, mere liye yahan baitha hua hai. Khade hokar namaste bol beta. To ye bhi experiment karta hai. Kitna matlab baalon pe, aaj subah isne mere baal kaate hain. Alag alag isme experiment karta hai. Mere sir, maine soch ke aaya hu. ऐसी ऐसी भयंकर तस्वीरें लाता है. अगर आप ध्यान से देखोगे इसके बालों का कलर देखिए, ऐसा लगता है होली खिल के आया है. एक्सपेरिमेंट तो बहुत जरूरी है. इट्स अ वेरी, अगर आप एक्सपेरिमेंट नहीं करोगे तो आपको तरक्की नहीं मिलेगी. आपको आपका खुद का इंडिविजुअल जो सोच है वो लोगों के सामने नहीं आएगा. आप एक भेड़ चाल के अंदर ही रह जाओगे. तो मैं समझता हूँ कि चाहे वो फोटोग्राफर हो, चाहे वो मीडिया हो या कोई भी हो, मतलब सबको एक्सपेरिमेंट जरूर करना चाहिए, कुछ ना कुछ अलग सोचना चाहिए. और ये सोच आपको तब भी आएगी जब आप बहुत, ये मैं अपने एक्सपीरियंस की बात कर रहा हूँ, जब आप बहुत ऑब्जर्वेंट रहोगे, हर चीज़ को जरा अपने हिसाब से देखोगे, अच्छा सोचोगे, उसके अंदर आपको हमेशा कुछ नया चीज नजर आएगी और आप हमेशा सक्सेस रहोगे. जगन, माय क्वेश्चन टू यू. जगन, माय क्वेश्चन टू यू दिस साइड. हां या जगन, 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 माय क्वेश्चन, दिस इज गोइंग टू बी एन इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. जगन, इन द ट्रेलर वी कुड सी रिपीटेडली द एक्टर्स सेइंग इट्स इम्पॉसिबल. Correct. But in fact, it's I am possible. So after the release of this film, your film will make this I am possible thought. And has this word been kept because of that? No, not really. But getting such big stars in one platform and to make a film like this itself, I'm blessed. And that is it is impossible. But for a first time director, so many actors coming together is itself. I thought it was impossible, but it is possible now. Bringing all the actors together, who made it possible? Was it Akshay? Akshay sir was the one who first agreed, and after he greenlit it, then everybody came on board. It was the script strength also, and I've been ably guided by Mr. Balki all through. Where is Balki? And the DOP of this film also supported Mr. Ravi Verman. And my art directors, Amit Trivedi, music, everybody have come together and ably supported me, and that made it possible. Hi Akshay sir. Akshay ji, मेरा सवाल इधर है. जैसे कि आप जानते हैं कि जैसे कि आप लोग जानते हैं MC नहीं है, तो दो क्वेश्चन. अक्षय सर, यहाँ पे आप. अक्षय सर, रवि from ABP News channel. Yeah, yeah, yeah. Ravi from ABP News channel. Yes, sir, yes. Hi Vidya, hi Kriti, hi Sonakshi, hi everybody. Akshay sir, ये film देशभक्ति की जज्बे के बारे में भी बात करती है और हमारे इतिहास का जो एक ग्लोरियस पन्ना था उसके बारे में बात करती है. लेकिन सर, सवाल मेरा थोड़ा सा अलग था कि 1999 में करगिल वॉर हुआ था, 20 साल पूरे होने जा रहे हैं, तो सर किस तरह से याद करना चाहेंगे उनकी कुर्बानी को, क्योंकि आप भी जवानों के लिए बहुत कुछ करते आए हैं, करते रहे हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे उनके बारे में? अगर आप लोग नहीं, मैं कुछ कहना नहीं चाहूंगा, मैं कुछ करना चाहूंगा और मैं कर चुका हूँ. ओके, बेटर रहेंगे. मैं जैसे आपको कहा है, कुछ कहो मत, कुछ करके दिखाओ.
दूसरी बात आप लोगों को एक और बात बताना चाहता हूँ. आई जस्ट रियलाइज इट, आई न्यू अबाउट इट. ये पिक्चर 2019-15 अगस्त को रिलीज हो रही है और आपको पता है एक बहुत ही इत्तेफाक की बात है कि इसरो जो है 1969-15 अगस्त को शुरू हुआ था. यानी कि 15 अगस्त को हम जो रिलीज कर रहे हैं 50 साल इसरो के पूरे होंगे. और ये एक इत्तेफाक है. बाय द वे ये इत्तेफाक है, ये कभी सोचा नहीं था हमने कुछ नहीं, ये एक इत्तेफाक है कि ऐसा हो रहा है. दैट्स इट. अक्षय जी मेरा सवाल आपसे है. यहाँ पे इधर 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 लेफ्ट लेफ्ट बोल बोल. हाँ मैडम बोलिए, कोई भी जहाँ भी हो. इधर आवाज आ रहा, आवाज आ रहा. अरुण हाँ ये लेफ्ट ही मेरा राइट है. अक्षय जी मेरा सवाल ये कि आप हर फिल्म को एक अपना जैसे बच्चे को पालते हैं ना, वैसे आप हर फिल्म के साथ आपका रिएक्शन होता है. और मतलब हर फिल्म आप जब आप जिस फिल्म में भी होते हैं तो पब्लिक का इंटरेस्ट डबल हो जाता है. पालता हूं, डबल हो जाता है. लेकिन लोगों को लगता है कि अब इसमें क्या होगा, इसमें अक्षय है. ये फिल्म आपके लिए बहुत प्राउड, आपने खुद बताया कि आप प्राउड फील कर रहे हैं इसमें काम कर. जी मैम. और सुनने में ऐसा आया है, मुझे पता नहीं सच है कि नहीं, कि मोदी जी आपके लिए फिल्म के आखिर में आने वाले हैं. आप सुनी सुनाई बात पे विश्वास ना करें. जब आना होगा मैं आपको खुद ही बता दूंगा. मैं एक्चुअली मोदी जी आपके, आप मोदी जी के प्यारे हैं ना, इसलिए मैंने बोला शायद वो पिक्चर पहली बार आए. जी अगर ऐसा है तो बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू सर. सॉरी एक कोई माइक दे दो यार. चलो पैसे खर्च तो कहती हूँ. जब भी ये फिल्म की बात आएगी तो सर्टनली लोग बहुत प्राउड फील करने वाले हैं और हमें अभी से उस चीज के दर्शन हो रहे हैं. बच्चों को अलग से फिल्म दिखाने वाले हैं, स्कूल का कोई अलग से कुछ? मेरे बच्चों को, सारे बच्चे जो स्कूल सारे जाते मतलब मेरे दो ही हैं. जो स्कूल के बच्चे, स्कूल के बच्चे, हाँ जरूर हमें से मौका मिलेगा. हम बहुत सारी चीजें हैं जो फॉक्स डिज्नी और हम लोग सब करने वाले हैं. I've got a lot of offers from, actually you're right, from school students, from school principals, for them to have a personal shows, because this is a film about science and it is, I'm very proud to say that we are the first people to make Indian ek Hindi पहली स्पेस की फिल्म. अभी आज तक कभी बनी नहीं लेकिन ये पहली स्पेस की फिल्म होगी. एंड मैं आप लोगों सबसे दरख्वास्त करूंगा, नॉट एज अ जर्नलिस्ट और एज अ मीडिया टू मी एंड यू, बिटवीन यू एंड मी, बस ये दरख्वास्त करूंगा अपने बच्चों को ज़रूर ये फिल्म दिखाना. एक ऐसी फिल्म है जो कि सोचने पर मजबूर करती है, जो कि एक्सपेरिमेंट के बारे में बात करती है, चाहे वो किसी भी फील्ड में जाएँ वो लोग. लेकिन एक आपको एक पता चलेगा कि एक एक इंसान को सोचना बहुत ज़रूरी होता है. थिंकिंग हैज़ अ लॉट ऑफ ग्रेट पावर. जैसे आपको बताया, एक छोटी सी बात है, पूरी तलते हुए, एंड दिस इज़ अ फैक्ट, पूरी तलते हुए एक आइडिया आया कि इस होम साइंस की टेक्निक से हम मार्स पे जा सकते हैं. वैसे ही एक और आइडिया आता है, अगर आपने देखा होगा विद्या एक स्लिंग घुमा रही है, दैट इज़ कॉल्ड स्लिंग शॉट थियोरी. उस हिसाब से, उस स्लिंग शॉट थियोरी के हिसाब से हम लोग वो भी थियोरी लेके मार्स पे गए थे. ये छोटी छोटी होम साइंस की थियोरी है, ये कहानी है इन लेडीज़ की, जो जिस हिसाब से इन्होंने सोचा क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, और ये असली कहानी है. और आई वुड से कि जो जो इसरो ने कमाल कर दिखाया है वो मतलब इट इज़ मतलब कोई उसका मोल नहीं है. बहुत कमाल की चीज़ें हैं जो हमें पता चली. मैं खुद हैरान हुआ जब जगन ने मुझे इस चीज़ों के बारे में बताया, क्योंकि ये सब बातें हैं जो छुपी रह जाती है, अंदर ही रह जाती है. जैसे मैंने जब एयरलिफ्ट बनाई थी मैं तो इतना हैरान हो गया था, मुझे भी नहीं पता था, मीडिया को भी नहीं जानते थे, क्योंकि एक ही कहीं आर्टिकल था कि हमने जाके 170,000 लोगों को कुवैत से उठा के लेके आए थे, उनकी जानें बचाई थी. किसी को नहीं मालूम था, वर्ल्ड गिनीज रिकॉर्ड में था लेकिन इसके बारे में कोई जानता नहीं. तो ऐसे ही मैं तो यही कहूँगा कि हमारी इंडस्ट्री जो है वो ऐसी और फिल्में बनाए, ऐसे बहुत सारी फिल्में बनाए, क्योंकि हमारे अंदर, हमारे देश के अंदर ऐसी ऐसी कहानियां हैं जो कि एकदम अभी तक छुपी हुई है, वो बाहर आनी चाहिए. तो मैं जगन का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि ऐसी कहानी लेके आए, एंड आप सभी का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग आए इधर आराम से बैठ के आपने ये हाँ जी एक मिनट ख़त्म तो करने दो मैडम, ख़त्म तो करने दो.
क्या हो गया? आपकी फिल्म 15 अगस्त को आ रही है, जॉन की बाटला हाउस एंड साहू इज टू कमिंग ऑन दैट पर्टिकुलर डे, ऑल बिग फिल्म दैट। लास्ट ईयर भी आपका जॉन की फिल्म के साथ क्लैश हुआ था, डू यू ऑल आर फ्रेंड्स, व्हाट हैव टू से ऑन दिस थिंग? तीन फिल्में, बड़ी फिल्में आ रही हैं। अभी जॉन, आपने ये पता नहीं, शायद आप ही ने सवाल किया होगा, लेकिन जॉन ने बहुत अच्छा जवाब दिया था, मेक सम नॉइस फॉर देसी बॉयज यार। और देखिए, और वैसे भी आपको बताऊं कि बात तो सही है, देखिए साल में कितने हफ्ते होते हैं, कितने फ्राइडे होते हैं, 52 या ना, और कितनी फिल्में रिलीज होती है हमारी हिंदी फिल्में, 180 190, तो क्या करें, दो दो तीन तीन नहीं आएंगे साथ में तो क्या करेंगे? हाँ, कि किसको परेशानी हुई? बहुत, क्योंकि वे फ्रेंड्स सब, तो दोस्ती आ रही, तो क्या होता ना, देखिए, और 52 हफ्ते के अंदर करीबन 180 हिंदी फिल्में हैं, फिर उसके बाद करीबन 30-40 हॉलीवुड की फिल्में आती हैं, तो बहुत सारा कंजेशन रहेगा ही रहेगा, ये तो आगे जाके और भी प्रॉब्लम होंगी, और भी, अब तो दो दो तीन तीन होती हैं, तो आगे जाके चार चार पाँच पाँच भी होंगी, तो इसमें कोई हैरानगी की बात नहीं है, एंड वी शुड नॉट ब्लेम एनीबडी, वी शुड नॉट ब्लेम ईच अदर, वी शुड जस्ट गो अलॉन्ग विद इट एंड दैट्स इट। कुछ सालों से देख रहे कि आपकी जितनी भी फिल्में आ रही है, इट्स लाइक यू नो, एक मैसेज के साथ होती है, इट्स एंटरटेनिंग, तो दैट इज योर पर्पस आल्सो, लाइक आप इस तरह की सब्जेक्ट को, अगली फिल्म हाउसफुल उसमें बहुत बड़ा मैसेज है, वो जरूर आना आपको, लेकिन कॉमेडी में भी आप कुछ ना कुछ मैसेज दे ही देते हो सर, मैं कह रहा हूँ उसमें तो जरूर आना देखने। एंड वन क्वेश्चन टू शर्मन, आपकी फिल्म हमने 3 इडियट्स देखी थी, वहां पर भी यू नो आप थोड़े सुपरस्टिशियस होते हैं, यहाँ पर भी कुछ मंगल भारी है टाइप का रोल है, व्हाट आई वुड से हिट है, हिट है पिक्चर, स्क्रिप्ट राइटर से पूछे बिफोर शर्मन कुछ बोले, मैं आई एम अ बिग एडमायरर ऑफ हिम बाय द वे, आई हैव सीन ऑल हिज फिल्म्स, ही इज अ ग्रेट एक्टर, ही इज वन ऑफ द बेस्ट एक्टर्स, आई थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू शर्मन, हाउ मच पर्सनली यू बिलीव इन दिस, लाइक यू नो पहले मंगल मिशन से पहले तो हम मंगल की बात कर रहे थे, मंगल भारी है या एस्ट्रोलॉजी से ज्यादा रिलेट करते थे पहले, क्या कहें? नहीं, पहले बिलीव नहीं करता था बिल्कुल, 3 इडियट्स के बाद बिलीव करने लगा, विपरीत हुआ, विपरीत। अक्षय पाजी ऑन योर लेफ्ट, अक्षय पाजी ऑन योर लेफ्ट, ऑन योर लेफ्ट, हाय अक्षय, अक्षय ऑन योर लेफ्ट, अक्षय पाजी, एक मिनट भाई साहब, आप जहां भी हैं रुक जाइए, लेडीज फर्स्ट, जी सर, हमने हमेशा देखा है कि आप 15th अगस्त की डेट को बहुत प्रेफरेंस देते आए हैं, सडनली अब और लोगों ने भी उसको प्रेफरेंस देना शुरू कर दिया है, सडनली डू यू फील दैट द होल एक्सक्लूसिविटी दैट यू हैड ओवर 15th अगस्त इज समवॉट गॉन? नहीं, ऐसा नहीं, एक्सक्लूसिविटी तो आई डोंट थिंक सो, ऐसा मुझे सोचना भी चाहिए और किसी भी एक्टर को सोचना चाहिए, क्योंकि सारे डेटे इट बिलोंग्स टू एवरीबडी, एवरीबडी कैन कम एनी टाइम, दे कैन कम, सो मेरा ये सोचना गलत होगा कि ऐसा सोचूं कि ये मेरी डेट है। थी पेपरों में वो मुझे बिल्कुल बहुत अच्छी तरह याद है, सो व्हेन जगन केम टू मी एंड ही शोड मी द इमेज, आई रिमेंबर कि जब मैंने पहली बार देखा, I saw regular women, you know, women you think are just, you know, housewives, homemakers, whatever, and they had sent this orbiter to Mars, which is amazing. The wahi image, I think, it told you that it had a great contribution from women, and this film also shows the contribution of women as much as it shows the contribution of the men. सोनाक्षी जी, आप और तापसी जी, आप और आप सब जो भी हैं जी स्टेज पे, प्लीज थोड़ा थोड़ा बताएं। प्रिटी मच इन्होंने सब कह दिया है, आप भी अगर आप गूगल करके वो फोटो देख लेंगे तो आपको ये बहुत ही खुश और प्राउड महिलाओं की तस्वीर दिखाई देगी, एंड यू नो दे वर द बैकबोन ऑफ दिस मिशन एंड दिस प्रोजेक्ट, एंड लाइक आई सेड, वी आर ऑल वेरी प्राउड टू बी रिप्रेजेंटिंग दोज अमेजिंग हीरोज ऑफ आवर कंट्री। आई थिंक वो पिक्चर हमने रिक्रिएट करने की कोशिश भी करी थी, की है, एंड आई थिंक इट्स लवली, या आई डोंट नो हाउ मच आर वी सक्सेसफुल इन डूइंग दैट, कोशिश करी थी हमने सेम पिक्चर रिक्रिएट करने की, ज्यादा नहीं एक्चुअली, ऑनेस्टली थोड़ा हो सकता है कम दिखाया हो, क्योंकि 2 घंटे 2.5 घंटे की पिक्चर होती है, और इनकी जो अचीवमेंट्स है जिन्होंने किया है, शायद हम वो 2-2.5 घंटे में सब कुछ दिखाना और वो सारी औरतों को एक तरीके से फेलिसिटेट करना इस फिल्म के जरिए शायद पॉसिबल नहीं होगा, तो आई थिंक ज्यादा नहीं, इनफैक्ट हमने शायद
थोड़ी चीजें काटनी ही पड़ी होंगी फिट करने के लिए ढाई घंटे में पिक्चर को. सो आई थिंक दे मच मच और मोर केपेबल देन व्हाटएवर वी हैव शोड देम इन द फिल्म. सो या इट इज एक्चुअली महिला सशक्तिकरण एक बहुत इम्पॉर्टेंट टेक अवे टॉपिक होगा ये पिक्चर देखने के बाद जो भी लोग निकलेंगे थिएटर से. और ये जो आपकी आपने जो कहा था कि यूजली जब औरतों की बात होती है तो उनको बुद्धि के मामले में उनको थोड़ा सा कम समझा जाता है, ये बिल्कुल बात आई थिंक इस फिल्म के थ्रू गलत प्रूव हो जाएगी. एंड इसके अलावा हालांकि जो एक्चुअल मिशन था उसमें औरतें इतनी ही औरतें उसमें इन्वॉल्व थी, बट आई थिंक द कैरेक्टर्स एंड देयर स्टोरीज आर फिक्शनलाइज्ड, दे आर ऑलमोस्ट काइंड ऑफ फिक्शनलाइज्ड. सो ये कहानियाँ और ये नाम जो किरदारों के नाम हैं वो असली नाम नहीं हैं और हमारे सारे ट्रैक्स भी फिक्शनलाइज्ड हैं. विजय जी मेरा सवाल आपसे जी आप कहाँ हैं? नहीं विजय जी मेरा सवाल आपसे है. किधर हैं आप जी? यहाँ हूँ मैं, भावना नव भारत. कैसे आप जी? जिस तरह से अभी अक्षय जी ने आपको थैंक्स कहा, फॉक्स को थैंक्स कहा, और पहले भी हमने देखा है कि जो ट्रेलर था उसमें कहा था कि अगर एक्सपेरिमेंट्स नहीं करें तो किस बात के साइंटिस्ट. अगर इस टैगलाइन को लिया जाए तो ये फॉक्स के साथ भी काफ़ी मिलता जुलता है. फॉक्स ने पहले नीरजा जैसी फिल्म बनाई, छपाक जैसी फिल्म लेके आ रहे हैं, ये कुछ ऑफबीट सब्जेक्ट हैं. तो ऐसे ऑफबीट सब्जेक्ट्स लेते समय आपको कहीं सक्सेस और सक्सेस ना होने का की घबराहट होती है या उसको लेते हुए आप पूरी तरह से कॉन्फिडेंट? देखिए, आई मस्ट करेक्ट यू ऑन दैट. दिस इज नॉट एन ऑफबीट फिल्म. मैं आपको बताऊं, दिस इज ए 100% इट इज अ वेरी अनयूजुअल एंड अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, बट दिस इज व्हाट आई कॉल अ 100% एंटरटेनिंग फिल्म. एंड जैसे मैं कह रहा था कि दिस इज अ फिल्म फॉर द इंटायर फैमिली. एक भी बच्चा नहीं है इन इंडिया, और नॉट देयर वुडंट बी वन पेरेंट इन इंडिया हु वुडंट वांट टू टेक द चिल्ड्रन फॉर दिस मूवी, बिकॉज दिस film inspires, this entertains, it'll make you laugh. Ye jo sab inhone characters play kiye hain, it's unbelievable. I mean, important thing is of course ke Mars ka mission tha, but then there were such interesting characters who actually made it happen, and I can assure you that this film is going to entertain the nation. Thank you. Akshay ji aapke left mein, Akshay ji aapke left mein upar. अक्षय जी सवाल आपसे है, उसके बाद वन बाय वन सभी से जानना चाहूँगा. अक्षय जी सवाल ये है कि डे बाय डे हिंदुस्तान में जो है पॉपुलेशन की प्रॉब्लम बढ़ते जा रही है. सो अब लोग चांद पर जा रहे हैं और अब आप मंगल की तैयारी कर रहे हैं, तो आने वाले दिनों में हम क्या ऐसा माने कि आप अपनी फिल्मों की शूटिंग और छुट्टियाँ मनाने के लिए चांद और मंगल पर जाएंगे? उससे अच्छा कॉन्ट्रासेप्शन यूज कर ले अक्षय जी. अभी तो मैं लंदन से छुट्टी से आया हूँ इधर. सर आपने प्लॉट खरीद लिया मार्स के ऊपर, मुझे लग रहा है प्लॉट खरीद लिया आपने मार्स के ऊपर. नहीं, पहले वो चांद की बात कर रहे हैं. चांद से पहले सरकार अभी तक इतना वो हुआ नहीं है. जैसे होगा, मुझे आई होप कि मेरे जिंदा होने पर, आपके जिंदा होने पर ये लोग इतना कर जाए, बट अगर होगा तो बहुत अच्छा होगा. चांद पे भी जाके छुट्टियां बितानी चाहिए भी बच्चों को लेके, बहुत अच्छा रहेगा. फिर मार्स पे भी जाएंगे, आहिस्ते आहिस्ते सूरज पे जाके जल जाएंगे, आहिस्ते आहिस्ते जाएंगे, करेंगे, मेहनत करेंगे, मेहनत सरकार मेहनत करेंगे हम. विद्या जी आपका क्या प्लानिंग? वही है सबका, वही है सबका भैया, यही प्लान है. हेलो, मैं नित्या से सवाल पूछना चाहूंगी. आई एम ए जर्नलिस्ट पूजा सामंत हियर. मेरी जानकारी के अनुसार मैं ये समझ रही हूँ कि आपकी ये डेब्यू फिल्म है, तो आपका कैसा रहा इस फिल्म के साथ जुड़ना और क्या आपको ये मौका मिला कि आप क्या अपनी तरफ से भी कुछ इनपुट्स डाले इस फिल्म के किरदार को निभाने के लिए? नित्या जी डेब्यू फिल्म मतलब हिंदी में है, लेकिन उन्होंने बहुत सारी तेलुगु फिल्में की हैं, तमिल आल्सो, मलयालम, और इनके पास इतने सारे नेशनल अवार्ड्स हैं और इतने सारे अवार्ड्स हैं पूछो नहीं. और ये जानबूझ के ना आके हमें कहती थी कि देख मेरे पास इतने नेशनल अवार्ड हैं, हमें नीचा दिखाने की कोशिश करती है. शी इज टू ऑलवेज प्रूव अस. So what am I saying? He makes jokes, and don't take what he says. Yeah, but how was your experience working here in Indian film industry? बहुत बहुत अच्छा experience था. I felt really
glad that this was my first film in Hindi. मुझे बहुत offers आए थे, but I've always been very How was the food in the unit? I'll come to that. I've always wanted to debut in a good film. That's how I've always worked in the south. And मुझे ऐसा एक film I wanted, and then Jagan came to me, and this movie, like every one of my colleagues, even though they were big stars, Akshay sir and Vidya ma'am, sab log ek team jaise the. And we, as you can see now from our dynamic, everybody treated like we were like actual colleagues. Hum jaake every morning, like we used to eat together, we used to have lunch together. Akshay sir used to insist that we eat together, whether we are like tired or not. And he used to bring food, so hum log no, I used to get menu cards from you guys. Yeah, he used to ask for food. जो मैं आपको सच बता रहा हूँ, रोज मैं इन लोगों के लिए खाना लेके आता था और ये मेन्यू देते थे। अच्छा सुनो अक्षय, कल ना एक काम करना, पनीर और पनीर पानक ले आना। एंड कोई बोल रहा है कोई अलग अलग चीजें बोल रहे हैं, यहाँ तक कि इनको शर्म नहीं आए, ये लोग ब्रेकफास्ट भी मंगाते थे मुझसे। I asked you to get that oats, na? That oats का दे दो। So it was like that for me. I felt very welcomed, I felt very accepted. मुझे कभी नहीं लगा कि मेरा first film है हिंदी में. ऐसा लगा कि they all were also so familiar with my work, they had seen my films, so I felt very very welcome. I'm so happy that this was my first. And also I want to tell you, obviously निताई इधर रहती नहीं, तो ये घर से कुछ नहीं लाते. कृति तो यहाँ खुद रहती है. ये एक ही जन का खाना लेकर. सर मेरा नाम फिर से बोलिए एक बार. Thank you. थैंक यू. सॉरी यार, गलती हो गई. माना आपने दो कृतियों के साथ फिल्म की है, लेकिन मेरा नाम कृति हो गया. तीन हो गई. बट वी ऑल से कृति कृति. नो या विद्या डजंट, तापसी डजंट, सोना डजंट. कर अगला सवाल. जगन एंड टीम कुडोस टू ऑल ऑफ यू. आपने एक बार फिर से हम सबको प्राउड फील करवाया है. ये ट्रेलर देख के काफी इमोशनल फील हो रहा था. अक्षय और विद्या, आप दोनों से सवाल है मेरा. अक्षय, खासकर आपसे, आप ऐसी फिल्मों के खासियत बनते जा रहे हैं जिसमें इंडिया को प्राउड फील करवाते हैं, बी इट ALF या फिर केसरी और अब ये मिशन मंगल. क्या आपने अपने दरवाजे उन फिल्म मेकर्स के लिए खोले हुए हैं हमेशा के लिए कि जो ऐसी टाइप की फिल्में बनाते हैं जो भारत को प्राउड फील करवाए? और विद्या, आपसे ये पूछना चाह रहा था कि आप पहले खत्म कर ले, मेरे साथ खत्म कर ले, मैं भूल जाऊंगा. एक सेकंड पहले मेरे साथ खत्म कर ले, फिर पूछ लेना. ले भूल गए क्या? मतलब ऐसी फिल्में आप, मतलब यूएसपी बनती जा रही है अक्षय? नहीं नहीं, देखिए मैं, आप बताइए मुझे, अगर ऐसी ऐसी स्क्रिप्ट आपके पास आए जो इतनी कमाल की हो, जो इतनी बड़ी बात बोले, और आपको एक मौका मिले कि आप पहली इंडिया की पहली स्पेस फिल्म आप प्रोड्यूस करें और आप एक्ट करें, तो क्यों ना. और उसके बाद ऐसे ऐसे धुरंधर एक्टर्स उस फिल्म के अंदर वो हाँ बोलें, और क्विकली, मतलब एक बार सुनने के बाद हाँ बोल दें. मतलब आप सोच सकते हो, 5 हीरोइनों को एक साथ लाना कोई मजाक काम नहीं है. बहुत बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं. वाकई में मैंने बेले हैं. मैं नेशनल अवार्ड वगैरह या किसी भी अवार्ड के बारे में सोचती नहीं हूँ. झूठ झूठ. बता, आपको ये जब पैदा हुई थी ना, नर्स ने बोला मुबारक हो, आपके घर नेशनल अवार्ड आया. थैंक यू. पर बालकी और जगन आए थे, नरेट किया उन्होंने, और मैंने तुरंत, शायद करियर में पहली बार मैंने तुरंत हाँ कही इस फिल्म के लिए. सो दे फिनिश्ड एंड आई सेड ओके आई एम डूइंग इट, बिकॉज स्क्रिप्ट इतनी अच्छी लगी. और उन्होंने बताया कि किससे बात कर रहे हैं. ऑफ कोर्स अक्षय वाज ऑलरेडी डूइंग द फिल्म. I just felt that this story needed to be told, and मैं जो आप अक्षय से सवाल कर रहे थे उसके बारे में थोड़ा मैं बताना चाहती हूँ. मेरी फीलिंग है कि वी इंडियंस आर नॉट, वी डोंट वेयर आर प्राइड ऑन आवर स्लीव्स फॉर आवर कंट्री.
And I'm so glad ab zyada filmein ban rahi hain, which are making us aware of what a great nation we are, yeah. Jaise main jagah jagah jaati hoon, duniya bhar ghoomti hoon, to lagta hai ki they are so proud of their nation, of their heritage, of their culture. If there's anyone who needs to be proud, it's us. Our culture, our history, our achievements are great and we should start celebrating them. And I'm so glad our movies are doing this and that Mission Mangal is doing it. Hi. Thank you. Hi. This is Priyanka from Indian Express towards your left. My question is, there are two questions. My first question is to Akshay. Akshay, it's clear that we have five stupendous female actors in the film. And also, the film celebrates the spirit of women and their success and their hard work. So how do you feel, how sad was it to have the first poster of the film with the male star taking the half of the poster and the female, five female stars just clubbed together in the second half? How sad do you think it is? I'm here. Sad? Yeah. No, nobody was sad. We were all very happy about it. And this poster was done and we are all happy about it. Can you see it? Are we sad? We are not sad. We are very happy about it the way it is. I said it earlier also, and abhi bhi bolta hun, this film belongs to these ladies and will always remain to these ladies. Okay. Right. Thank you. Hi, Akshay. And you know, I just, men are from Mars. So which is why. Right. But my next question is to the women here. All five of you have done great characters individually. But to see I wanted to understand from you, to be on the set with five women together, how different was the atmosphere, that female energy, as compared to when you were there with maybe with other male actors and maybe perhaps with, you know, on a set where maybe only your role was the most substantial one. While here we have five actors, five female actors with equal parts, great parts. I love being around male energy, but I must say, this was so much fun. This was so much fun, and you know, ये सब जो बातें होती हैं ना कि अरे यार पांच actresses कैसे रहा होगा? It was great fun. We're all, I think, I can say this with utmost honesty that we're all extremely secure actors, which is why हमको ये नहीं था. We were each appreciating the other, how one was performing, how the other was looking. So there was सिर्फ एक जन के साथ प्रॉब्लम होती थी जब वो जो हमने कहा है वो खाना नहीं लेके आते थे तो हम लोग चिढ़ जाते थे. I personally would like to add to that. I personally, in my whatever limited experience I've had, I have not seen a more tantrum free, a more professional, a more loving and warm set than the sets of Mission Mangal. So the credit goes to, I would like to give a lot of that credit to Jagan, to Akshay, to Vidya, and all of us put together for creating that, for all of us to really give our best, come together and create something like Mission Mangal. And I think that the kind of film that it is, sorry sir, may I? Thank you. I'm saying the kind of film that it is also, it celebrates the spirit of teamwork, and I think once we all were on set, we were all just one big happy team, and as women, I think in this film we've just built each other up and we had an amazing time working, and I'm so fond of all these lovely ladies who are sitting here today, and the men too, please don't feel left out. I think this entire team was an amazing team to work with. But I will say, so Jagan had a tough time sometimes to get us to just shut up and focus on the directions he was giving us. No, Jagan, say something! You're very lovely, right. Very lovely on the set. Thank you. Thank you. I'm blessed. So I want to tell you about Mr. Datta. That ye pehle Air Force mein the, aur at the age of 45, he decided that he wanted to become an actor. And he started, sir, will you talk about yourself, sir? Please, how many awards? three national awards. It is not that three I... national award. All for my Kannada films. Okay. Not that two I, Olympics. not that I entered. I became an actor at 45. I became an actor at the childhood itself. I was in theatre. Then I
got straight into films very late in life, because I was working for Air Force for 23 years, and then another 9 years in HAL, where I touched PSLV structure. Yeah. You didn't tell us this. That sanitization which you did here in this film, I've gone through that there. Wow. And I've also tested the first cosmonaut. Okay. When I was the chief engineering officer of Institute of Aerospace Medicine. Okay. So this and many of my friends are working in ISRO. They were all my classmates in Indian Institute of Science. And I was very proud of those boys, because they were younger. I had come to do my master's degree a little later in life. And to be part of such an event on the screen, it is something unique. See, I was seeing all these great artists from a distance. They were stars. But when I entered here, they all became friends. Okay. Hats off to them. Hats off to them. They treated me so well and gave me the confidence to do a film in Hindi. It's not my language. So we treated you well because we wanted to finish it. Hi Akshay. On your right, aapke right pe, yahan par. On your right, yeah. Congratulations to you and the entire team. Trailer is superb. इससे फिल्म की तैयारी से पहले आप लोग मिशन मंगल से कितने वाकिफ थे और फिल्म कंप्लीट होने के बाद कितना कुछ नया जानने को मिला फिल्म के बारे में आपको? आप पूछो, किसको पूछना चाहते हो? तो सबसे सबसे आप पर लड़ पड़ेंगे हम लोग. आपसे शुरू करते हैं सर. हाँ, आपसे बताइए. पूछ ले, कोई तो फेवरेट है पूछ ले. नहीं नहीं, आपसे सर, आपसे शुरू करते हैं सर. ओके, तो सच बताए तो इतना ज्यादा वाकिफ नहीं थे, इतनी ज्यादा नॉलेज नहीं थी इसके बारे में. लेकिन फिल्म के द्वारा मैं खुद भी चाहता हूं, मुझे भी पता, बहुत कुछ चीजें पता चली जब मैं अपने डायरेक्टर जगन से मिला. काफी चीजें की इसने मतलब आंखें खोली, मतलब बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स हैं जो हम जानते ही नहीं इसके बारे में. मतलब क्या आप लोग जानते हैं कि ये जो हमने मंगलयान का जो पूरा बनाया है कितने रुपए में बना था? कोई बता सकता है? 450 करोड़ के अंदर बना था. नहीं, और नासा ने जो वैसे ही किया सैटेलाइट का, उन्होंने भी सैटेलाइट मार्स पे भेजा, करीबन मोर देन 6,000 करोड़, और हमने सिर्फ 450 करोड़ में किया. और कमाल की बात यह है, देखिए कि मेरी फिल्म 2.0 का बजट 500 करोड़ था, उससे कम में कर गई है. तो मतलब ये कमाल की एक ऐसी स्टोरी है जो मैं चाहता हूं कि लोगों के पास जाए. इसलिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ फॉक्स डिज्नी का कि ये आए, हमारे स्टूडियो बने और हमारे साथ इस चीजों पे विश्वास किया और इस फिल्म को आगे बढ़ने में हमारी मदद की. तो इसके बारे में इतनी ज्यादा नॉलेज नहीं थी. और कोई बोलना चाहता है? किसको नॉलेज थी? या आई एग्री, आई थिंक फिल्म के दौरान ही हमें बहुत कुछ पता चला. एंड यू नो द फीलिंग दैट वी गॉट, वी वर ऑल सो प्राउड. इंडिया ने ये चीज कर दिखाई. इट वॉज द फर्स्ट कंट्री टू सक्सेसफुली सेंड इट इन द फर्स्ट अटेम्प्ट, द सैटेलाइट इन द फर्स्ट अटेम्प्ट टू मार्स. एंड यू नो द थिंग्स दैट वी फाउंड आउट वाइल शूटिंग द फिल्म, हमें जब पता चली तो वी जस्ट फेल्ट रियली रियली प्राउड. एंड वी ऑल, आई थिंक आई कैन स्पीक फॉर एवरीवन, वी आर जस्ट too proud to be a part of this film. And thank you Jagan sir for having all of us in this mission of yours. Tapsi haan ji, kahan ho kal to your set ha? Okay, haan ji bole, is pe hi bolu? Ha ha, is pe. Thank God. इतना बोलूंगी, मेरे को एक लाइन याद है जो मैं जब ये एक्चुअल में हुआ था तो एक लाइन बोली गई थी कि इट इज एक्चुअली 1/3 ऑफ द बजट ऑफ द फिल्म ग्रेविटी that we have made this mission successful in India, like ISRO has done it. So that वो मेरे दिमाग में ना उस दिन से चिपकी हुई है वो लाइन. आज तक कोई मुझसे पूछता है ना कि इस पिक्चर के बारे में, ऑब्वियसली अब तो काफी लोगों को पता है, सबसे ज्यादा सबसे पहली लाइन मेरे मुंह से यही निकलती है कि 1/3 ऑफ द बजट ऑफ अ फिल्म दैट अमेरिका मेड, हमने उसमें एक्चुअली ऑर्बिटर भेज दिया मार्स तक. सबसे भी अमेरिका नहीं, अभी 2.0 की बात करो, उससे कम में
वो ज्यादा मेरे ज्यादा तो आगे जो पसंद है आगे वो जीतने में जो मजा उधर से है ना वन अपमैनशिप तो वही एंजॉय करूंगी ना मैं नहीं वो तो पता ही है वो लोग तो बड़ी फिल्में बनाते हैं बड़े बड़े उनके बजट होते हैं लेकिन हम छोटी फिल्म में बड़ी करते हैं सर आप गलत फिल्म की प्रमोशन कर रहे हो यहाँ कौन सी फिल्म की कर रहा हूँ मैं यही तो कर रहा हूँ मैं नहीं सर निकल गई है पिक्चर सर मैं थोड़ी त्रिभुवन राव भीम जी बन के आया हूँ आप मेरे ब्रांड खराब करोगे सर अभी मैंने साइन नहीं की है कोई डील अभी ब्रांड मत खराब करो अच्छा सर आप एक पर्सनल थॉट जानना चाहता हूँ सर कि अचीवमेंट से बड़ा पैसा होता है या पैसा से बड़ा अचीवमेंट मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि डिंकल मैन ने किया था जिसमें आप खुश नहीं है फोर्ब्स मैगजीन में नाम आने से आपके लिए पैसा इम्पोर्टेंट है उनका कहना था तो अचीवमेंट से बड़ा पैसा होता है दोनों साथ में मिल जाए तो मुझे बड़ी ज्यादा खुशी होती वैसे तो ये बात तो तेरे दिल की भी होगी जहाँ भी है तू हाँ वही अच्छा ये